रीढ़ की डिस्क फट सकती है अगर आप बहुत जोर से छींके तो, और एक खून की नस अंदर फंस सकती है। अचानक आप हिल नहीं पाओगे। ऐसे में आप बिना एमआरआई के गलत ऑपरेशन और गलत इलाज से ठीक नहीं हो सकते। तो असल में क्या करें ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पेन किलर गोलियां लेकर किडनी खराब करने से अच्छा पहले एमआरआई करें। आपको स्पाइन सर्जन से ही ऑपरेशन करवाना होगा, जो रीढ़ के चारों ओर स्क्रू और इम्प्लांट की मदद से पिंजरा लगाएंगे, जिससे दबी नस को राहत मिलेगी। आप फिर से चलने लगोगे, बस आपको छींक को रोकना होगा।